हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ज्योमेट्री पार्ट 6 कराऊंगा, जिसमें कि मैं सिमिलर ट्रायंगल के बारे में बताऊंगा। सिमिलर ट्रायंगल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिमिलर ट्रायंगल होता क्या है? जैसे कि इस नाम से ही पता चल रहा है, सिमिलर मतलब एक जैसा, यानी दो ट्रायंगल जब एक जैसे हो जाते हैं तो उनको सिमिलर ट्रायंगल बोला जाता है। जैसे कि एक ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर। जैसे कि ट्रायंगल पी क्यू आर दिखने में तो छोटा लग रहा है और ट्रायंगल ए बी सी बड़ा है, लेकिन इनके अगर एंगल्स इक्वल हो जाएं, दोनों के करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएं, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। या फिर इन दोनों के करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो इक्वल हो जाए तो भी ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें ट्रायंगल पी क्यू आर में, अगर ट्रायंगल एंगल पी जो है वो 80 डिग्री है, एंगल क्यू 60 डिग्री है और एंगल आर जो है 40 डिग्री है, और इसी तरह एंगल ए 80 डिग्री, एंगल बी 60 डिग्री और एंगल सी 40 डिग्री। तो आप ये देख सकते हैं इन दोनों ट्रायंगलों के एंगल्स सेम है। जैसे 80 बराबर 80, 60 ये दोनों इक्वल हैं और 40 इस वाले 40 के इक्वल है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। और इसी तरह अगर इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो इक्वल हो जाए, जैसे कि अगर पी क्यू जो है वो 6 सेंटीमीटर है, क्यू आर जो हो जाए 9 और पी आर हो जाए 8, ठीक। और इसी तरह ए बी सी जो है, ए हो जाए 18 और बी सी 27 और ए सी 24। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, क्योंकि इनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स जो हैं, जैसे ये 6 है और ये 18 है, तो ये रेशो बनता है 3:1। और ये 9 है और ये 27 है, तो इसका रेशो भी बनता है 3:1। और ये साइड 8 है और ये साइड 24 है और इनका रेशो भी बनता है 3:1। तो हम ये कह सकते हैं दोनों ट्रायंगल जो हैं सिमिलर है। इस सिमिलरिटी की जो है 3 कंडीशंस होती हैं। अगर वो 3 कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएं दो ट्रायंगल में, तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। और वो 3 कंडीशन कौन कौन सी होती हैं? पहली कंडीशन होती है ट्रिपल ए कंडीशन, और डबल ए कंडीशन। इसमें किसी दो ट्रायंगल में अगर दो करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएं तो वो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। या फिर अगर दो ट्रायंगल हैं, ये 30 है, ये भी 30 है, ठीक, और ये 60 हो जाए और ये 60, तो हम देख सकते हैं कि दो एंगल इक्वल हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, क्योंकि थर्ड एंगल जो है वो ऑटोमेटिक अपने आप इक्वल हो जाएगा, क्योंकि दो ट्रायंगल में अगर दो एंगल इक्वल होते हैं तो थर्ड एंगल भी इक्वल हो जाता है। तो ये दोनों कंडीशन जो है सेम सी ही हैं, ट्रिपल ए कंडीशन और डबल ए कंडीशन, ठीक। और दूसरा है साइड कंडीशन, यानी अगर दो ट्रायंगल में, जैसे मैं बताता हूँ, एक ये ट्रायंगल है ए बी सी पी क्यू आर। अगर इस ट्रायंगल में, जैसे हम इसको 3 मान लेते हैं, इसको 4 और इसको 5, इसको मान लेते हैं हम 6, 8 और 10। इस ट्रायंगल में
जैसे आप देख सकते हैं ये 3 है, ये 4, ये 5 और इसमें 6, 8 और 10। तो हम देख सकते हैं इन दोनों का रेशो जो है वो इन दोनों को रेशो के और इन दोनों के इसके लास्ट वाले रेशो के बराबर है। तो हम ये कह सकते हैं ये दोनों ट्राइंगल जो है ABC और PQR दोनों सिमिलर ट्राइंगल हैं, क्योंकि इनके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स हैं उनका रेशो इक्वल आ रहा है। जैसे इसका रेशो आ रहा है 1:2, इसका भी 1:2 और इसका भी 1:2। तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों ट्राइंगल जो हैं वो सिमिलर हैं। और थर्ड कंडीशन होती है साइड एंगल साइड कंडीशन। इसमें क्या होता है, अगर किसी भी दो ट्राइंगल के, जैसे कि ट्राइंगल मैं लेता हूँ ABC, ट्राइंगल PQR, अगर इसको मैं 3 मानता हूँ, इसको मैं मानता हूँ 6, इसको 8, इसको 3 और 4, और ये एंगल है 60 डिग्री और ये भी एंगल है 60 डिग्री। तो अगर किसी भी ट्राइंगल के दो साइड्स और उसके बीच में जो एंगल बन रहा है उन दोनों साइड्स के बीच में वो उनका रेशो इक्वल हो जाए, दो साइड्स का मतलब रेशो इक्वल हो जाए, ठीक, और उन दोनों के बीच में जो एंगल है वो इक्वल हो, तो वो दोनों ट्राइंगल सिमिलर होते हैं। जैसे कि ट्राइंगल ABC में ये जो साइड है 6 और इसमें जो साइड है 3, इन दोनों का रेशो है 2:1, और ये जो BC साइड और QR साइड, इन दोनों का रेशो है 2:1, ठीक। और इन दोनों के बीच में जो एंगल जो बन रहा है वो इक्वल है ये, तो ये दोनों ट्राइंगल जो हैं सिमिलर हैं। बस इसमें क्या कंडीशन याद रखनी है कि दो साइड उनके बीच का एंगल, ठीक, वो अगर दूसरे ट्राइंगल की साइड्स का रेशो के और एंगल जो बीच में बन रहा है उसका इक्वल हो जाए, तो ये दोनों ट्राइंगल जो हैं सिमिलर होते हैं। लेकिन अगर कोई दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं तो उनका रिजल्ट क्या आता है, यानी अगर कोई दो ट्राइंगल सिमिलर हैं तो उससे हम क्या रिजल्ट कंक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि ये दो ट्राइंगल हैं ABC और PQR, ये दोनों ट्राइंगल जो हैं सिमिलर हैं, ABC सिमिलर टू PQR। ये सिंबल जो है ये सिंबल शो करता है कि ये सिमिलर हैं दोनों, ठीक। अगर ये दोनों सिमिलर हो जाते हैं तो इनका रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट क्या होता है इनका, अगर कोई दो ट्राइंगल सिमिलर हैं तो इनके साइड्स का रेशो जो है वो इक्वल होता है। AB/PQ बराबर हो जाएगा BC/QR के बराबर हो जाएगा CA/PR के, ठीक। ये बराबर हो जाएगा इनके हाइट्स के रेशो के इक्वल। हाइट ऑफ ट्राइंगल ABC बराबर हो जाएगी हाइट ट्राइंगल PQR, इनका रेशो जो है वो बराबर हो जाएगा। अगर इसकी हम हाइट यहाँ तक ड्रॉ करते हैं और इसकी भी ड्रॉ करते हैं तो उनका रेशो भी जो है बराबर हो जाएगा। और इनके मीडियन का रेशो भी, मीडियन ऑफ ABC बराबर हो जाएगा मीडियन ऑफ ट्राइंगल PQR, बराबर हो जाएगा पेरीमीटर ऑफ ABC मीटर ऑफ PQR, इनके पेरीमीटर का रेशो भी बराबर हो जाएगा। और लास्ट एक कंडीशन बनती है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि एरिया ऑफ ट्राइंगल ABC का रेशो एरिया ऑफ ट्राइंगल PQR का रेशो बराबर हो जाएगा इनकी साइड्स के स्क्वायर के बराबर, यानी AB का स्क्वायर बराबर PQ का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा BC का स्क्वायर बराबर QR का स्क्वायर बराबर हो जाएगा
AC का स्क्वायर बराबर PR का स्क्वायर। जब अगर एरिया की बात आती है, ठीक, तो इनका जो रेशो जो होता है वो साइड्स के स्क्वायर के बराबर हो जाता है। ठीक, तो चलिए इन पे बेस में आपको क्वेश्चन कराता हूँ। इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि ट्राइंगल ABC है जो कि सिमिलर है ट्राइंगल DEF के। ठीक, और AB है 4, BC है 6 और CA है 9। ठीक, और जो ट्राइंगल DEF है, DEF, उसमें हमें गिवन है DE जो है 8 सेंटीमीटर है। ठीक, और हमसे फाइंड करने के लिए बोला है FD, यानी हमसे ये फाइंड करने के लिए बोला गया है DF। तो जैसे कि क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि ABC ट्राइंगल जो है वो सिमिलर है DEF के, यानी ये दोनों ट्राइंगल जो हैं आपस में सिमिलर हैं, तो इनके साइड्स का रेशो जो है वो बराबर हो जाएगा। तो कौन से साइड्स का रेशो बराबर हो जाएगा? जैसे कि ABC हमें गिवन है सिमिलर है DEF के, तो AB बराबर AB डिवाइडेड बाय DE, जैसे कि AB बराबर DE बराबर हो जाएगा BC डिवाइडेड बाय EF। BC डिवाइडेड बाय EF, इसका रेशो बराबर हो जाएगा CA डिवाइडेड बाय FD। CA बराबर FD। वो हमें AB गिवन है 4, DE हमें गिवन है 8, और हमें फाइंड करना है FD जो है ये, यानी इसको हम लेंगे ही नहीं, तो FD जो हमने x माना है, और CA, ठीक, CA हमें गिवन है 9। ठीक, तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे x के लिए, तो x आ जाएगा 9 × 8 डिवाइडेड बाई 4, तो ये आ जाएगा 18 सेंटीमीटर। लेकिन जब कभी एग्ज़ाम में आएगा तो हमें इतना करने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट देख लेंगे कि AB और DE का रेशो क्या है। तो AB और DE का रेशो जो है 2:1 है, और हमें फाइंड करना है DF। तो इसका मतलब इसका रेशो जो है और इनका रेशो 2:1 होएगा। ठीक, हमें 1 गिवन है 9 के, तो 2 आ जाएगा 18 सेंटीमीटर। तो चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन 1 है, इसमें हमें गिवन है कि दो ट्राइंगल हैं, ये एंगल 90 डिग्री है, एंगल A, एंगल B भी 90 डिग्री है, AO 10 सेंटीमीटर है और BO 6 सेंटीमीटर है, PB जो है वो 9 सेंटीमीटर है, और हमें फाइंड करना है AQ, यानी हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये सॉल्व करेंगे, जैसे कि ट्राइंगल AOQ, ठीक, इसमें एंगल जो है A 90 डिग्री है, और इसी तरह ट्राइंगल OPB, इसमें एंगल भी 90 डिग्री है। तो ये दोनों का एंगल 90 डिग्री है। ठीक, तो हम ये कह सकते हैं कि AQ जो है वो पैरेलल है PB के। ठीक, ये पैरेलल है, और ये एंगल जो है एंगल AOQ वो बराबर हो जाएंगे एंगल POB के। ठीक, ये दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, वर्टिकली अपोजिट। ठीक, और ये दोनों एंगल इक्वल प्रूफ हो गए, तो इस ट्राइंगल में एंगल बचा Q एंगल, और इस ट्राइंगल में बचा एंगल P। तो ये भी एंगल दोनों ऑटोमेटिक इक्वल हो जाएंगे, क्योंकि दो ट्राइंगल में अगर दो एंगल इक्वल हो जाते हैं तो थर्ड एंगल भी अपने आप इक्वल हो जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें एंगल A बराबर एंगल B हो गया, और एंगल AOQ बराबर हो गया एंगल POB के, और एंगल A और एंगल Q बराबर हो गया एंगल P के। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों एंगल जो हैं, एंगल तो ट्राइंगल
ए क्यू ओ सिमिलर हो जाएगा ट्राइंगल बी पी ओ के। ये दोनों ट्राइंगल जो हैं सिमिलर हो जाएंगे। और अगर ये सिमिलर प्रूफ हो गए हैं तो इनके जो साइड्स का रेशो है वो भी बराबर हो जाएगा। जैसे कि हमें फाइंड करना है ए क्यू फाइंड करना है, यानी एक्स फाइंड करना है। तो ये जो ट्राइंगल जो हमने जो एंगल इक्वल प्रूफ करे हैं, ठीक, तो इस ट्राइंगल की बात करें अगर ए क्यू ओ में, तो इसके सामने एंगल है, इस एंगल के सामने साइड है ए क्यू, और इस एंगल के सामने साइड है पी बी यानी 9, और हमें ए क्यू ही फाइंड करना है। और अगर इस एंगल के सामने बात करें तो ये साइड है 10, और एंगल पी के सामने वाली साइड है 6, ठीक। तो इसे सॉल्व करेंगे अगर हम, तो ए क्यू आ जाएगा ए क्यू आ जाएगा 15 सेंटीमीटर। बस इसमें हमें जो रेशो जो हम फाइंड करने हैं तो उसमें एक बात याद रखनी है कि साइड्स जो होती हैं, जैसे हम ए क्यू के नीचे बी पी लेंगे, क्यू ओ के नीचे पी ओ लेंगे, और ए ओ के नीचे बी ओ साइड लेंगे, इनके वही रेशो इक्वल होंगे जिस कंडीशन में ये लिखे हुए हैं। तो चलिए अब करते हैं इस क्वेश्चन को। इसमें हमें गिवन है ट्राइंगल पी ओ बी का एरिया 150 सेंटीमीटर स्क्वायर है। पी ओ बी ये जो है हमें 150 सेंटीमीटर स्क्वायर गिवन है, और क्यू ओ 7 सेंटीमीटर है, और पी ओ 5 सेंटीमीटर है। इसमें एक चीज़ और गिवन है कि ये एंगल 90 डिग्री है, ये भी एंगल 90 डिग्री है, और ये दोनों एंगल 90 डिग्री हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट हैं और ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, और जो लास्ट एंगल इस ट्राइंगल का बचा वो इसके लास्ट एंगल के बराबर हो जाएगा। खैर अगर ये 90 डिग्री भी नहीं होते तो ये दोनों जब भी वर्टिकली अपोजिट एंगल होते हैं तो हमने देख सकते हैं ये कि इन दोनों ट्राइंगल के तीनों एंगल इक्वल प्रूफ हो चुके हैं। तो ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हैं, जैसे कि ट्राइंगल बी ओ पी सिमिलर है ट्राइंगल ए ओ क्यू के, ठीक। और हमें फाइंड करना है एरिया ऑफ ट्राइंगल क्यू ए ओ, यानी हमें इस ट्राइंगल का एरिया फाइंड करना है। तो मैंने भी आपको बताया था सिमिलरिटी, जब मैं कंडीशन बताई थी कि अगर कोई दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं तो उनके एरिया का रेशो भी साइड्स के रेशो के स्क्वायर के बराबर होता है। यानी अगर इस साइड्स को लेते हैं पी ओ 5 का स्क्वायर हो जाएगा, बराबर डिवाइड करते हैं क्यू ओ यानी 7 के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा इसके जो ये वाला एरिया है पी ओ बी के, डिवाइडेड बाय हमें जो एरिया फाइंड करना है एरिया ऑफ क्यू ओ ए। तो ये आ जाएगा एरिया ऑफ क्यू ओ ए 150 इंटू 7 बाई 5 इंटू 5 5 25 6 एरिया ऑफ क्यू ओ ए आ जाएगा 7 7 49 294 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमें एक गिवन है इस क्वेश्चन में एक ट्राइंगल है ए बी सी, डी और ई पॉइंट्स हैं साइड ए सी पर और ए बी पर, और ए ई 3.6 सेंटीमीटर है, ई बी 2.1 सेंटीमीटर है, बी सी 4.2 सेंटीमीटर है, सी डी 2.6 सेंटीमीटर है, और डी ए 3.8 सेंटीमीटर है। और हमें इसमें फाइंड करना है साइड डी सी डी ई, ये वाली हमें साइड फाइंड करनी है। और उसमें हमें एक चीज़ और गिवन है कि एंगल ए टी ई, ये एंगल जो है वो बराबर है एंगल ए बी सी के, और हमें फाइंड करना है डी ई, यानी हमें एक्स फाइंड करना है। तो जैसे कि हम देख सकते हैं इसमें दो ट्राइंगल बन रहे हैं ए ई डी और ए बी सी। तो इन दोनों को अगर हम लेते हैं इन ट्राइंगल ए बी सी एंड ट्राइंगल
ए डी ई। इसमें भी एक एंगल तो ऑलरेडी गिवन है कि एंगल डी यानी कि एंगल बी बराबर है एंगल ए डी ई के, और इन दोनों ट्रायंगल में ए एंगल जो है वो कॉमन आ रहा है, यानी एंगल ए बराबर एंगल ए कॉमन। तो अगर इन दोनों ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल प्रूव हो चुके हैं तो थर्ड एंगल जो बचा है ट्रायंगल ए डी ई का थर्ड एंगल बचा है ये, ट्रायंगल ए बी सी का थर्ड एंगल बचा है एंगल सी। तो मैं कह सकता हूँ ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, ए ई डी बराबर हो जाएगा ए सी बी के, क्योंकि अगर दो ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल प्रूफ हो जाते हैं तो थर्ड एंगल अपने आप ही इक्वल हो जाता है। ठीक, तो अब इस ट्रायंगल में अगर तीनों एंगल इक्वल प्रूफ हो चुके हैं तो हम ये कह सकते हैं ए बी सी ट्रायंगल सिमिलर है ट्रायंगल ए डी ई के, और अगर ये दोनों सिमिलर हैं तो इनके साइड्स का जो रेशो है वो बराबर हो जाएगा, यानी ए बी डिवाइडेड बाई ए डी बराबर हो जाएगा बी सी डिवाइडेड बाई डी ई बराबर हो जाएगा ए सी डिवाइडेड बाई ए ई, ए सी बराबर ए ई। और हमें फाइंड करना है डी ई, यानी हमें ये फाइंड करना है। ठीक, तो अब हम इसको नहीं लेंगे, इसको इग्नोर कर देंगे, और ए बी हमें गिवन है ए बी 3.6 प्लस 2.1 5.7, ए डी 3.8 बराबर बी सी 4.2 डी ई जो कि एक्स है हमें फाइंड करना है। तो हम इससे एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे जो कि आ जाएगी 2 जा 3 जा, तो एक्स आ जाएगा 4.2 इंटू 2 डिवाइडेड बाई 3 1.4, तो एक्स आ जाएगा 2.8 सेंटीमीटर। लेकिन अगर ये क्वेश्चन कभी एग्जाम में आता है तो इतना मेथड में करने की ज़रूरत नहीं है, इतना सब कुछ इसको हम बिल्कुल शॉर्ट तरीके से कर सकते हैं। शॉर्ट तरीका क्या है, हमें देखते ही पता चल जाएगा कि ए डी ई सिमिलर है ए बी सी के, तो हमें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, जैसे कि 3.6 है, ठीक, और ये साइड 2.1 है, यानी ए बी हो गया 5.7, ठीक, वो बराबर हो जाएगा ए डी के 3.8 के, यानी इनका रेशो कितना आ गया 3:2। ये रेशो आ गया ए बी इज टू ए डी का। तो जो डी ई का रेशो होएगा और बी सी का, यानी बी सी और डी ई इन दोनों का रेशो भी जो है 3:2 होना चाहिए। और हमें जो है बी सी जो है बी सी वो 4.2 गिवन है, और हमें ये 2 फाइंड करना है। तो जैसे कि 3 हमें गिवन है 4.2 के 1 हो जाएगा 4.2 डिवाइडेड बाई 3, और 2 हो जाएगा 4.2 डिवाइडेड बाई 3 इंटू 2, तो ये आ जाएगा 2.8 सेंटीमीटर। बस हमें क्या करना है, इन दोनों के साइड्स का रेशो पता कर लेना है दोनों ट्रायंगल के, और जो हमें फाइंड करना है उसको उस रेशो में ले आएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमें गिवन है ट्रायंगल ए बी सी, इसमें एंगल ए जो है वो बराबर है एंगल डी ई सी के। ए बी साइड है 9 सेंटीमीटर, बी ई साइड है 2 सेंटीमीटर, ई सी साइड है 10 सेंटीमीटर, सी डी साइड है 8 सेंटीमीटर, और डी ए साइड है 7 सेंटीमीटर। और हमें फाइंड करना है इसमें फाइंड डी ई, यानी हमें ये वाली साइड फाइंड करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन में जैसे हमें गिवन है एंगल ए बराबर एंगल ई के, और इसमें 2 ट्रायंगल फॉर्म हो रहे हैं एक बड़े ट्रायंगल ए बी सी में, एक तो ए बी सी और डी ई सी। तो इन दोनों ट्रायंगल को लेते हैं, इन ट्रायंगल ए बी सी एंड ट्रायंगल ई डी सी।
इसमें हमें एंगल ए गिवन है, एंगल डी ई सी के, और एंगल सी ट्राइंगल ए बी सी में भी आ रहा है और ई डी सी में भी आ रहा है। इन एंगल सी कॉमन है, ये कॉमन है, ये हमें गिवन है। और दो एंगल, अगर किसी दो ट्राइंगल के दो एंगल इक्वल हो जाते हैं तो थर्ड एंगल जो होता है वो ऑटोमेटिक इक्वल हो जाता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये वाला एंगल जो है ई डी सी वो बराबर है ए बी सी के, इस एंगल के बराबर है। और जब तीनों ही एंगल प्रूफ हो गए या फिर दो एंगल भी प्रूफ हो जाते हैं तो हम ये कह सकते हैं ट्राइंगल ए बी सी जो है सिमिलर है ट्राइंगल ई डी सी के। अगर ये सिमिलर हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो भी इक्वल हो जाएगा, यानी ए बी डिवाइडेड बाई ई डी बराबर हो जाएगा बी सी डिवाइडेड बाई डी सी बराबर हो जाएगा ए सी डिवाइडेड बाई ई सी, ए सी डिवाइडेड बाई ई सी। ए बी हमें गिवन है 9, ई डी हमें फाइंड करना है ये, बी सी है 12 और डी सी वो है 8। तो अब हम इसको इग्नोर कर देंगे, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आ जाएगा ई डी आ जाएगा 8 इंटू 9 डिवाइडेड बाई 12। ई डी आ जाएगा 6 सेंटीमीटर। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, ठीक। और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने ज्योमेट्री का पार्ट 1, 2, 3, 4, 4.1 और 4.2 अगर नहीं देखा है तो उनको ज़रूर देखिए।